वैसे क्या बुरा करेगा कोई आपके और मेरे साथ तनकीद करेगा मारे पीटेगा झगड़ा करेगा गाली देगा बुरा भला कहेगा कत्ल तो नहीं करेगा तो इन सब के बाद अगर मुझ जैसा एहसान करने के बाद तमाम फजाइल जमा कर ले और जो अपने कातिल पर एहसान करें और उसे शरबत पिलाएं वो सलामती हो आपके लिए कि आप तलहा अहमद से कलाम अलीस्म अली सुनने आए हो क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे लोगों के दिलों पर की जा सके राज किया जा सके और आखिर वो क्या तरीका है जिससे कभी कोई दुआ ना हो सारी की सारी दुआएं कबूल आज हम ये भी सीखेंगे अब ये किसी बाबा बंगाली का पोस्टर नहीं है ये उनका सिखाया अमल है जिन्हें अक्सर हमने मिम्बड़े कूफा पर ये फरमाते सुना कि जो पूछना चाहते हो पूछ लो मैं जमीन से ज्यादा आसमान के रास्ते जानता हूँ ये वो है जिनके बारे में नबी नबीम फरमाए कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाजा है अब जो भी इल्म हासिल करना चाहे वो इसी दरवाजे से आए हमने बाबुल इल्म को अक्सर ये फरमाते सुना कि मुझसे सवाल करो इससे पहले कि तुम मुझे खो दो जब लोगों ने देखा कि आप मुश्किल से मुश्किल सवाल का फौरन जवाब देते हैं अब चाहिए तो ये था कि कुछ सीखें लेकिन बदनसीब लोग कैसे कैसे सवाल करते रहे कि याली ये बताएं कि मेरी दाढ़ी में कितने बाल हैं याली ये बताएं कि मेरे हाथ में क्या है अब ये भी उन बहुत सारी वजूहत में से एक वजह है कि वो अली जिनके बारे में नबी अलैहिस्सलाम फरमाए कि अली का चेहरा देखना इबादत है वो अली एक ऐसा वक्त भी देखते हैं कि आपने पानी के अक्स में अपना चेहरा देखा और कम ज्यादा अंदाज में फरमाया अली को ये दुनिया पहचान ही ना पाई तो मामला कुछ यूँ हुआ के हसरत में डूबा सवाल लेकर एक सवाली हजरत अली करम अल्लाह की वार्ता में आया और उसने अर्ज किया कि ये अली मैं चाहता हूँ कि मैं लोगों के दिलों पर राज करूँ मैं ऐसा क्या करूँ कि लोगों के दिलों पर मेरी हुकूमत हो जाए हजरत अली करम अल्लाह वजू ने फरमाया कि मैंने अल्लाह के नबी नबीम से सुना है कि जो शख्स दिलों पर राज करना चाहता है तो वो इंसानों पर एहसान करना सीखे जैसे जैसे तुम लोगों पर एहसान करते जाओगे तुम लोगों के दिलों पर राज करते रहोगे तो उसने कहा कि याली मेरे दामन में इतनी नहीं कि मैं लोगों पर एहसान कर सकूं अब यहाँ आप ही के एक फरमान का करना लाजिम है आप फरमाते हैं कि जिस पर एहसान करो उसके शर से बचो इसका मतलब ये नहीं कि एहसान ना किया जाए इसका मतलब यह है कि एहसान करने के बाद होशियार रहा जाए कि कम जर्फ उल्टा नुकसान पहुँचाता है होशियार रहना फरमाया आपने लेकिन अगर कोई बुरा भी करे तो उसके साथ भी एहसान करने की तालीम दी आपने गुरुल हिकम में दर्ज है। आप फरमाते हैं कि जो शख्स अपने साथ बुराई करने वाले पर एहसान करता है दर हकीकत वो तमाम को जमा करता है बुराई करने वाले पर भी एहसान वैसे क्या बुरा करेगा कोई आपके और मेरे साथ तनकीद करेगा मारे पीटेगा झगड़ा करेगा गाली देगा बुरा भला कहेगा कत्ल तो नहीं करेगा तो इन सब के बाद अगर मुझ जैसा एहसान करने के बाद तमाम फजाइल जमा कर ले और जो अपने कातिल पर एहसान करे और उसे शरबत वो आपने अपने कातिल पर एहसान किया क्योंकि तमाम फजाइल जमा है आपके पास उसने जब ये पूछा कि याली मेरी इतनी वसत नहीं तो मैं क्या करूं तो बाबुल इल्म ने उसे हल इर्शादाद फरमाया कि ए अल्लाह के बंदे जब भी तुम नींद से उठो तो सुबह से लेकर रात तक एक वादा करो वो बोला कि याली कैसा वादा इस पर बाबुल इल्म फरमाते हैं कि अपने रब से एक वादा करो कि मैं सुबह से लेकर रात तक जिस जिस को देखूंगा जिस चीज से भी मिलूंगा उससे मुस्कुरा कर मिलूंगा इसलिए नहीं कि वो मुझे अच्छा लगता है बल्कि इसलिए कि वो तेरा बंदा है सही तिर मजी की हदीस 1956 है कि नबी आई फरमाते हैं कि तुम्हारा अपने भाई के लिए मुस्कुराना सदका है इसके बाद आपने फरमाया कि जब तुम रोज अपने रब से ये वादा करके अपने दिन का आगाज करोगे तो अल्लाह अपने फजलो करम ऐसी तुम्हें ऐसा बना देगा की तुम हर इंसान के दिल आरोप राज करोगे सरा आल इमरान आयत वन थर्टी फोर में खालिक फरमाता है की अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है अब नतीजा अखज करते हैं की वो क्या है जो करने से दुआ रद्द नहीं होगी हजरत अली करमल एक जगह फरमाते हैं की अपने दिन का आगाज सदका देने ऐसी करो उस दिन तुम्हारी कोई दुआ रद्द नहीं होगी ये कुरान नाते की गारंटी है अब दो चीजें हो गई एहसान भी हो गया और सदका भी हो गया क्या करने से सिर्फ मुस्कुरा के बात करने से मुझे यकीन है कि आप इन सब पर अमल करते हो यही तो वजह है कि आपकी जिंदगी बदल गई है आप अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखो अल्लाह आपकी हिफाजत करे